तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक रूबिक्स क्यूब कैसे सॉल्व करते हैं, जो कि हमारे इधर है। रूबिक्स क्यूब सॉल्व करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन मारना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले तो ये हो गया हमारा प्लस। तो आपको ये पता होगा तो ये प्लस हो गया हमारा। तो अभी आगे के स्टेप चालू करते हैं। और ये मेरा हो चुका है पूरा कंप्लीट। ओके, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। गुड बाय बाय। ये देखो मेरा सारा हो गया है। देखो सारे कलर्स हो गए मेरे। आपको और अगर आपको और मेरे वीडियोस देखना तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। बाय बाय।